हाँ बेटा, व्हाट लॉन्ग बोन, समन, शाबाश, वेरी गुड बेटे. सो इट्स ए लॉन्ग बोन. यस, इट्स ए लॉन्ग बोन. ठीक है. सो सिंस इट्स अ लॉन्ग बोन बेटा, तो ऑब्वियसली इट इज गोइंग टू हैव टू एंड्स एंड अ शाफ्ट. इट इज गोइंग टू हैव टू एंड्स एंड अ शाफ्ट. ठीक हो गया. सो इट हैज एन अपर एंड एंड ए लोअर एंड एंड इन बिटवीन द टू एंड्स देयर इज द एलोंगेटेड शाफ्ट. Fine. So, in order to hold the bone in the anatomical position and to determine the side of this bone, you must know and you must be able to identify some features in order to correctly hold the bone in the anatomical position and to determine its side, whether it is a right-sided bone or the left-sided bone. Theek ho gaya. So, what are those features? You must know that. You must be able to differentiate between the upper end and the lower end. ठीक है, upper end and lower end. सबसे पहला feature जो आपको इस bone में आना चाहिए, इसको इसकी anatomical position determine करने के लिए, सही bone को पकड़ने के लिए, फिर इसकी side determine करने के लिए कि right side की है कि left side की है. ठीक है, तो आपको इसके बोनी फीचर्स पता होने चाहिए बेटा. अपर एंड और लोअर एंड में डिफरेंस आपको पता होना चाहिए. सो डीपीटी, माय क्वेश्चन टू यू इज बेटे, व्हाट डू यू थिंक इज द व्हाट डिफरेंस डू यू सी बिटवीन दीज टू एंड्स, रिगार्डलेस इसके के अपर कौन सा है लोअर कौन सा है. कैन यू प्लीज टेल मी और कैन यू अप्रिशिएट अ डिफरेंस बिटवीन दिस एंड एंड दिस एंड. What difference are you able to identify in these two ends? मैं घुमा के भी आपको दिखा रही हूँ उसकी दूसरी साइड. Condyle, उमाइमा बेटा, have you seen a condyle बेटे? Do you know how big it is? Condyle, उमाइमा, इधर ही रुक जाओ. देखो मैं आपको दिखाती हूँ condyle. ये देखें बेटा, ये condyle है. Umaima, can you see the condyles? Haan, dekho how big it is. Theek hai? Is any of these two ends that much big as this one? The one I'm holding in my right hand? Umaima, no, shabash. Similarly, let me give you another example of the condyle. Now, अब इन दोनों ends को देखो fibula के और इस tibia के condyles देखो. क्या fibula के दोनों ends में से कोई end इतना बड़ा है जितना ये condyles हैं tibia के upper end है? Umaima, no, it's not. Umaima, समझ आ गई? ठीक है. So बेटा ऐसे नहीं आपने बोल देना कि जी condyler है. Condyle has a proper shape and size. Condyle is not just any random projection or elevation. ठीक है, हमने जब आपको जनरल एनाटॉमी पढ़ाते हैं तो उसमें बोनी लैंडमार्क्स बेटे आपको बताते हैं बोन के चैप्टर में, तो आपको उसमें साइज बताए जाते हैं कि ट्यूबरोसिटी होती है, फिर ट्यूबरकल होता है, फिर ग्रेट ट्यूबरकल होता है, और फिर एक रिज होती है, फिर एक कॉन्डाइल होता है, और फिर हेड होता है. इन तमाम टर्मिनोलॉजीज में डिफरेंस है. They are not the same. और main difference क्या है? Size and shape का. ठीक हो गया, समझ आ गई बात. तो अब बताइए, अब दोबारा गौर से देखिए. ये मैं आपको दूसरा एक एक सरफेस ये है और दूसरी ये है, समझ आ गई बात. सो दिस यू कैन सी इट इज व्हेन कंपेयरिंग इट्स शेप विद दिस वन, इज दिस एंड फ्लैटेंड इन कंपेरिजन टू दिस एंड. Right? So this end is flattened, right? Na ha. This end is flattened, theek hai? And look at the features it is bearing. It is bearing a triangular flat facet, and with the facet there is a depression. Ye dekho meri ungli andar dip ho rahi hai. It's a depression. It's a fossa. Fine ho gaya. Now look at this end. It has one small projection, right? And then a globular end with convex superior surface.
with convex superior surface. Concave superior surface. Do you appreciate these two differences between these two ends? Look how flattened and downward elongated it is, right? And look at this end. It has a very small projection, unlike this end, which has a very long projection downward. As compared to this downward projection, this projection of this end is smaller. Got it? Do you appreciate the difference between the two ends now? Shabash. Nahi, finally mujhe chahiye, Ikra. I want a yes or no. Agar no hai, to I can repeat, bete. Shabash, okay. Theek hai. So, now since you are able to differentiate and identify the difference between these two ends, now we move on to determine which end is the upper end and which end is the lower end. So this end, since it is slightly rounded like a head, right? Slightly rounded like a head with a projection, upward small projection from the posterolateral aspect. Posterolateral. This small projection, this upward small projection is located posterolaterally to the upper end. Secondly, the shape of the upper end is that it is circular, nearly circular, having a superior surface concave, having a concave superior surface. Do you appreciate these three points that I just mentioned to you regarding this end? Shabash. So, beta, this is the upper end. So, kuch aapke bachchon mein se sahi shuru mein kisi ne mention kiya tha, DPT ke bachche tha, I guess, ke it is expanded. This end is expanded as compared to this end. Ye lower end hai. Ye jo bilkul flat hai na, pichka hua hai bilkul. Ye jo pichka hua flat end hai, this is the lower end. ठीक है? और इसकी डाउनवर्ड प्रोजेक्शन है और इसके पास जो प्रोजेक्शन है वो अपवर्ड है. इसकी लोकेशन क्या है? ये पोस्ट्रोलैटरल है और स्मॉलर इन साइज है. ये डाउनवर्ड्स है, लार्जर इन साइज है और लैटरली लोकेटेड है. ठीक है? सो ये अपर एंड है, ये इसकी एपेक्स है या स्टाइलॉइड प्रोसेस है. ठीक है? अपर एंड का और ये अपर एंड का हेड है जिसको हमने कहा एक्सपेंडेड फ्रॉम साइड टू साइड. ठीक है? और ये इसकी कंकेव सुपीरियर सरफेस है विच इज गोइंग टू रिसीव द कॉन्डाइल ऑफ द विच इज गोइंग टू आर्टिकुलेट विद द कॉन्डाइल ऑफ द टिबिया. ठीक है? अच्छा जी, उसके बाद फिर हमारे पास ये आ जाता है इसका लोअर एंड. जो लोअर एंड है बेटे, आप देखें इसकी लैटरल साइड पे डाउनवर्ड प्रोजेक्शन है जिसका नाम क्या है? लैटरल मेल्योलस. टिबिया की डाउनवर्ड प्रोजेक्शन का नाम है मीडियल मेल्योलस, जिसको हम टखने नहीं कहते. जो हमारे दोनों एंकल जॉइंट के दोनों साइड्स पे टखने होते हैं, तो लैटरल साइड पे जो टखना होता है वो ये लैटरल मेल्योलस होता है फिब्यूला का. और मीडियल साइड पे जो टखना होता है वो होता है टिबिया का मीडियल मेल्योलस. ठीक है? और लोअर एंड की बेटा क्या फीचर्स हैं? यू कैन सी दैट द लोअर एंड मीडियली इज बेरिंग ए ट्राइंगुलर फेसेट. फ्लैट है, इट इज नाइदर कंकेव नॉर कन्वेक्स, रादर इट इज फ्लैट. ठीक है? कोई इसके अंदर डिप्रेशन नहीं है, कोई इसके अंदर उभार नहीं है, इसलिए ये फ्लैट है, प्लेन है. ठीक है? उसके बाद नीचे आप देखेंगे, इसके नीचे आप देखेंगे इंफीरियरली, इंफीरियर टू दिस ट्राइंगुलर फेसेट. ये अगर आपको नजर आओ, ये देखो मेरी उंगली अंदर डिप कर रही है. तो दिस इज व्हाट, दिस इज द मेल्योलर फॉसा. सिंस इट्स अ डिप्रेशन ना, तो वी आर गोइंग टू कॉल इट फॉसा. कौन सा फॉसा? चूंकि ये लोअर एंड लैटरल मेल्योलस के पास पड़ा हुआ है, तो इट इज मेल्योलर फॉसा. गॉट इट? ये बेटा जो लोअर एंड है, अगर मैं एक बोन उल्टी पकड़ूं, अपसाइड डाउन कर दूं, तो ये लोअर एंड ऊपर आ गया. ये गलत क्यों है? क्योंकि आप इसके फीचर्स देखो, बोनी फीचर्स. ना तो ये राउंडेड है, ना ये एक्सपेंडेड है फ्रॉम साइड टू साइड. ठीक है? ना इसकी जो सुपीरियर सरफेस है
वो कंकेव है, रादर ये आपको क्या फीचर्स शो कर रहा है, ये आपको फ्लैट दिखा रहा है एंड, ठीक है, अपर एंड फ्लैट तो नहीं होता, इट इज एक्सपैंडेड, ठीक है, नियरली सर्कुलर, उसने हेड बनाना होता है, जैसा हेड सर्कुलर होता है वैसे अपर एंड सर्कुलर होता है। इसके अलावा क्या फीचर्स हैं जो नीचे होने चाहिए थे वो ऊपर आ गए हैं, ये ट्राइंगुलर फेसेट है, आपको पता है अपर एंड पे कोई ट्राइंगुलर फेसेट नहीं है, उस पे क्या है, सुपीरियर कंकेव आर्टिकुलर फेसेट है, ठीक है। इसके अलावा ये छोटा सा फोसा आ गया ऊपर, ये भी फीचर अपर एंड का नहीं है, ठीक है। दूसरी बात कि ये फोसा लोअर एंड में इंफीरियर टू दिस ट्राइंगुलर फेसेट होना चाहिए था, अब मैंने चूंकि इसको ऊपर पकड़ लिया है तो व्हाट हैज हैपेंड टू इट्स पोजीशन, इट इज नाउ सीमिंगली लाइंग सुपीरियर टू आर्टिकुलर फेसेट, तो ये गलत है, ऐसा ही है। तो अब आपने क्या करना, अब आपने अपने आप को करेक्ट कर लेना है, नाउ यू आर गोइंग टू होल्ड द बोन लाइक दिस, लाइक दिस विद एक्सपेंडेड एंड फेसिंग सुपीरियरली, अपर एंड ये है, ये जो इसका स्मॉल एपेक्स है, स्टार्टर प्रोसेस है, इसको पोस्ट्रोलैटरली आना चाहिए, ठीक हो गया। सो यूं थोड़ा सा कर लेंगे इसको लाइक दैट, ठीक है, कंकेव सुपीरियर सरफेस ऊपर की तरफ आनी चाहिए, अब नीचे आ जाओ, नीचे ये लैटरल होना चाहिए और ये आर्टिकुलर फेसेट मीडियली फेस करना चाहिए, इस तरह से बोन पकड़ेंगे आप, ठीक है। तो आप बोन अपने आप को, अपनी बोन को आप इस तरह से रखेंगे, ठीक है, नियर द लेग। So this is the anatomical position, correct anatomical position. ये बात समझ आ गई है। Now let's move on to the points which will help you to determine the side of the fibula. As you can see, बेटे, this fibula जो है ये टेढ़ी bone है, ठीक है, it is zigzagging. So it may confuse many students most of the times, ठीक है। तो आपको इसकी फीचर्स, हालांकि इट इज नॉट वेरी डिफिकल्ट, लेकिन ये चूंकि zigzag फीचर्स एंड borders इसके, इसके ऊपर जो रिजेस है ना, जिनको हम बॉर्डर्स के नाम देते हैं, वो बहुत ज्यादा है, तो जो स्टूडेंट्स हैं दे ऑफन कंफ्यूज दीज बॉर्डर्स विद द रिजेस और वो बोन पूरी की पूरी खराब पकड़ लेते हैं, और उसकी या अगर सही पकड़ें तो साइड गलत डिटरमिन करते हैं। तो आपको बेटा ये पता होना चाहिए, बोन फिब्यूला इज अ वेरी इंपॉर्टेंट बेटा बोन क्लिनिकली, क्योंकि इसके फ्रैक्चर्स होते हैं, और आपको पता है कि चूंकि ये इसका अपर एंड हेड है और इसके नीचे जो ये कंस्ट्रिक्टेड पोर्शन है ये नेक है, और आपको पता है इसकी नेक का फ्रैक्चर हो तो कौन सी नर्व डैमेज होती है, जस्ट पेरोनियल, तीन पेरोनियल नर्व्स होती हैं बॉडी में, कॉमन पेरोनियल, ये सही आंसर है ना, यस, शाबाश। ये टोटो में ब्रेक करके बेटा आंसर ना दिया करें, यहीं से आप लोग वाइवा में भी और रिटर्न में बेटा मार्क्स यू पीपल लूज, ऑलवेज आंसर कंप्लीटली एंड precisely, paragraphs ya ratte ya sentence bhi pura bolne ki zarurat nahi hai, but the answer should be complete, the terminology, the term should be complete, so the correct answer is common peroneal nerve, bas itna aapne jawab dena hai, theek hai, shabash, acha ji, now let's move on, ab humne karni ji iski side determine karni hai, ab hum side kaise determine karenge, uske liye bhi humne sabse pehle upper end ko dekh liya aur lower end ko humne dekh liya, theek hai, ab aap aa jaye इसके जो है साइड पे, सबसे पहले साइड के लिए मैं आपको एक आसान सा पॉइंट बता दूं, लेट मी हाईलाइट दिस एरिया फॉर यू ताकि आपको वीडियो में से नजर आ जाए, अच्छा बेटा हाँ जी, कैन यू आइडेंटिफाई एंड आर एबल टू सी दिस ट्राइंगुलर एरिया, शाबाश, ये एरिया, ये ट्राइंगुलर एरिया किस एंड ऑफ फिब्यूला के करीब है, अपर के लोअर, लोअर, नूर, शाबाश, वेरी गुड बेटे, शाबाश, ठीक है। तो अगर मैं इस बोन को इस तरह पकड़ लूं, Will it be, am I holding the bone correctly? No, मैंने upside down कर दी, this area should be downward, near the lower end, ये triangular area है, ये बात समझ आ गई है। अब आपने क्या किया, अब आपने पकड़ लिया triangular area को, identify कर लिया, easy? Easy?
ठीक है ना, यू आर एबल टू आइडेंटिफाई दिस ट्राइंगल. अब इस ट्राइंगुलर एरिया की एपेक्स पे हाथ रख लो. रख लिया, समझ आ गई बात? ओके, अब इसको ऊपर लेते जाओ, इसको ऊपर लेते जाओ, इसी उंगली को. ठीक है, आर यू एबल टू डू दैट? ठीक है, ये नजर आ रहा है, कहां तक चली गई? अपर एंड तक चली गई हूं मैं. अपर एंड के किस एस्पेक्ट तक मैं चली गई हूं? एंटीरियर, राइट? ये पोस्टो लैटरल ये पड़ा हुआ है ना, तो ये ऐसा देखो, ये एंटीरियर, गॉट इट? किसको पकड़ा मैंने? ट्राइंगुलर एरिया को, अबव द लोअर एंड. ट्राइंगुलर एरिया की एपिक से मैंने अब ट्रेस करना शुरू किया. ऊपर तक मैं लेगी एट द एंटीरियर एस्पेक्ट ऑफ द अपर एंड. बात समझ आ गई है? नजर भी आ गया है? सो ये मैंने किसको ट्रेस किया? ये मैंने किसको ट्रेस किया? फ्रॉम स्टार्टिंग फ्रॉम द एपिक्स अपवर्ड्स टुवर्ड्स द एंटीरियर सर्फेस ऑफ द स्टाइलोइड, दिस अपर एंड ऑफ द फिब्यूला. एंटीरियर बॉर्डर, एक्सीलेंट, शाबाश. एंटीरियर बॉर्डर, वेरी गुड. ठीक है, हाँ, एंटीरियर बॉर्डर है. ठीक है, अच्छा जी, एंटीरियर बॉर्डर के साथ ही ये था ना, ये वाला, ये एंटीरियर बॉर्डर था. इसको अब आप टर्न कर रही हूं मैं, लैटरली टर्न कर रही हूं, तो इसके साथ ही एक आपको और पतली सी रिज जाती हुई नजर आ रही है. ठीक है, एक रिज बेटा ये है, इस पे मैं उंगली रख देती हूं, इंडेक्स फिंगर, एक ये जा रही है. Do you see that? तो ये दो रिजेस हैं आपको इस लेवल पे नजर आ रही होंगी, ये दो रिजेस. ठीक है, ये जो रिज है ना, ये बेसिकली इंट्रोशियस बॉर्डर है, मीडियल बॉर्डर. इट इज सो क्लोज टू द एंटीरियर बॉर्डर के इट मे कॉज कंफ्यूजन के इनमें से कौन सा बॉर्डर एंटीरियर है. इट इज दैट मच क्लोज. ठीक है, तो वो तो मैं आपको अभी पॉइंट बताती हूँ कि इन दोनों को आपने कैसे डिफ्रेंशिएट करना है. ठीक है, तो मैं आपको बताना चाह रही थी साइड डिटर्मिनेशन कैसे करनी है आपने. तो क्या अगर मैं बोन को इस तरह पकड़ूं लाइक दिस, ठीक है, लाइक दिस, ठीक हो गया? तो अब ये मेरी है, ये वाली साइड जो है ये लेफ्ट है. ठीक है, और दिस वन इज द राइट साइड. हाउ विल यू डिटरमिन कि ये किस साइड की बोन है? हाउ आर यू गोइंग टू डिटरमिन इट? जी किस साइड की बोन लग रही है आपको? किस साइड की बोन लग रही है बेटा? एक को मैं घुमाती हूं तो इस तरफ है, दूसरे को मैं घुमाती हूं तो उस तरफ है. राइट साइड की है, शाबाश, एक्सीलेंट. क्योंकि जब मैंने लेफ्ट साइड में इसको पकड़ा था तो जो एंटीरियर बॉर्डर है वो पीछे की तरफ आ गया था. समझ आ गई ना बात? जो ये ट्राइंगुलर एरिया था ये हम पीछे की तरफ ले आए थे. ठीक है, जबकि ये जो ट्राइंगुलर एरिया है ये तकरीबन एंट्रोलैटरल ही होता है. ठीक है, जब हम बोन को इसको पकड़ते हैं तो इट शुड कम ऑलमोस्ट एंट्रोलैटरली, तभी आपने इसको पकड़ के फिर ऊपर से एंटीरियर बॉर्डर को ट्रेस करना है. शाबाश. ठीक है, तो आपने बोन बेटा इस तरह से डिटरमिन करनी है. सो अब मैं जल्दी से आपको बोनी फीचर्स करवा दूं बिकॉज द टाइम फॉर दिस मीटिंग इज गोइंग टू एंड सून. अच्छा, यहां तक कोई क्वेश्चन या समझ ना आया हो? ओके, शाबाश. नाउ लेट्स मूव ऑन टू द बोनी फीचर्स ऑफ द होल बोन. लेट्स स्टार्ट विद द टू एंड्स. अपर एंड जो है बेटा इट इज एक्सपेंडेड, हमने डिस्कस कर लिया तकरीबन, मैं जल्दी से बता रही हूँ.
It has a posterolaterally located small upward projection called apex or the styloid process. The superior, it bears a superior concave surface for the articulation with the lateral condyle of the tibia. Below this end, the constricted portion of the neck is of the bone is called neck of the fibula. Okay? Then we have the shaft, and then we move on to the lower end. The shaft, it has three borders and three surfaces. Okay? Let's first trace the borders. Anterior border, iski asaan tarika trace karne ka ye hai ki agar hum upar se bhi iski tracing start kare, so it starts from the anterior aspect of the upper end. We trace it downward till it diverges to enclose a triangular area. Theek hai? Just above the lateral aspect of the lower end. Theek ho gaya. Then this is the correct way to hold the bone. Theek hai? The posterolaterally humne rakhna hai isko. Aise. Apex ko posterolaterally rakhna hai. So if you can see, this is the anterior border. Aur ye jo patli si ridge aapko nazar aa rahi hai. Upper part mein ye jo ridge hai na bete, it is hardly distinguishable from the anterior border. In the middle, yes, you can appreciate the distance between the two bones, two borders. Theek hai? And below, what is happening to it? Ye jo below hai, downward jaake, ये जो ट्राइंगुलर एरिया है ना, ट्राइंगुलर एरिया का ये वाला बेटे, ये वाला, दिस वन, ये सामने बॉर्डर है ना, तो ये एंटीरियर बॉर्डर है. इस पे जाके जो इंट्रोशियस बॉर्डर होता है, जो कि बहुत क्लोज होता है एंटीरियर बॉर्डर के, वो जाके एंड हो जाता है एट द एंटीरियर एस्पेक्ट ऑफ द ट्राइंगुलर फेसेट फॉर द पेलस एट द लोअर एंड ऑफ द फिब्यूला. ऊपर ये बॉर्डर है एंटीरियर बॉर्डर. इस एंटीरियर बॉर्डर को अगर आप इस तरह से पकड़ेंगे तो इंट्रोशियस बॉर्डर की लोकेशन विद रिस्पेक्ट टू एंटीरियर बॉर्डर क्या है? द इंट्रोशियस बॉर्डर इज ऑलमोस्ट पोस्ट्रोमीडियल टू एंटीरियर बॉर्डर. एंटीरियर बॉर्डर के निस्बत जो इंट्रोशियस बॉर्डर है वो पोस्टीरियरली बिहाइंड पोस्टीरियर एस्पेक्ट ऑफ द बोन की तरफ लोकेटेड है. और ऑब्वियसली चूंकि ये इंट्रोशियस बॉर्डर है तो इसका नाम मीडियल बॉर्डर है, और ये मीडियली लोकेटेड है, मीडियल टू एंटीरियर बॉर्डर. सो एंटीरियर बॉर्डर के बिहाइंड एंड मीडियल, ये पतली सी जो रिज है, दिस इज द इंट्रोशियस बॉर्डर. राइट, गॉट इट? नजर भी आ गया, ठीक है ना? ये आपको मिडल ऑफ द बोन पे आप ज्यादा अप्रिशिएट कर सकते हो. ये बेटा इंट्रोशियस बॉर्डर है और ये बहुत शार्प सा, ये देखो ना, ये कितना पतला है, ये देखो, ये एंटीरियर बॉर्डर है. ठीक है, तो इन दोनों को कंफ्यूज मत करना. ये इस इंटीरियर को, हालांकि लगता है ऐसे है जैसे आपने रेडियस अल्ना में भी पढ़ा था कि उनका जो इंट्रोशियस बॉर्डर था वो बहुत थिन था, बिल्कुल पतला रिज की तरह थिन था. तो ये अक्सर हम जो बच्चे होते हैं वो कंफ्यूज कर जाते हैं कि शायद ये इंट्रोशियस बॉर्डर है. नहीं, ये असल में एंटीरियर बॉर्डर है, और इसके साथ बिल्कुल अंदर की तरफ बिहाइंड पोस्टीरियर टू इट ये पड़ा हुआ है, इसके शेडो में कह लो ये पड़ा हुआ है इंट्रोशियस बॉर्डर. ठीक हो गया, अब हम आते हैं पोस्टीरियर बॉर्डर पे. अच्छा बेटा, अगर हम बोन को इसकी अगेन एनाटॉमिकल पोजीशन में पकड़ें बाय कीपिंग दी स्टाइलर प्रोसेस पोस्टरोलैटरली, ठीक है, एंड लैटरल मेलियोलस, ठीक है, ये एंटीरियर बॉर्डर है. इससे पीछे जाओगे, दिस वन, ये राउंडेड, ये राउंडेड, ये, ठीक है, दिस राउंडेड बॉर्डर इज द पोस्टीरियर बॉर्डर. ये राउंडेड है, ये बिल्कुल बहुत ज्यादा शार्प नहीं है. Got it? Anterior border को बस पकड़ लेना, बाकी सारे borders you will be able to identify. तो उससे आगे कोई मुश्किल नहीं है. No ma'am का क्या मतलब है? समझ नहीं आया या आ गया? बेटा ये है, ये देखे ना, do you appreciate this anterior border जो मैंने अपनी index finger और thumb में पकड़ा हुआ, this पतला सा ridge की तरह बाहर को निकला हुआ border, do you appreciate that? इसी के साथ ही उंगली पीछे ले जानी है. तो ये देखो, ये मैंने पकड़ लिया है पोस्टीरियर बॉर्डर, ये देखो, ये गॉट इट नूर? शाबाश.
We have identified the borders. Now let's move on, quickly move on to the surfaces. Acha. Surfaces beta teen hai iski. The surface that lies between the anterior and the posterior borders is labeled as, chunki laterally directed hai na, is tarah aapne bone ko pakda hua hai, to ye surface jo hai ye wali. ये पोस्टीरियर बॉर्डर था, ये एंटीरियर बॉर्डर है, इनके बीच में ये बड़ी सारी सरफेस है. तो ये जो सरफेस है ये लैटरल है क्योंकि ये लैटरली फेस कर रही है. गॉट इट? दूसरी सरफेस एंटीरियर बॉर्डर और जो मीडियल इंट्रोशियस बॉर्डर है उसके बीच में बहुत नैरो सरफेस है. ये छोटी सी जो आपको नैरो सी सरफेस नजर आ रही है जिसपे मेरा ये इंडेक्स फिंगर की नेल है, ठीक है. ये जो है ये सरफेस बड़ी नैरो सी, दिस इज मीडियल सरफेस. देन इंट्रोशियस बॉर्डर और ये वाला पोस्टीरियर बॉर्डर, इसके बीच में ये जो बड़ी सारी सरफेस है ये जिसमें आपको ये हॉलो सा डिप्रेशन नजर आ रहा है, ये सारी, ये कौन सी सरफेस है? पोस्टीरियर सरफेस बिटवीन द